In this lecture, we will study what were the changes made in the national income accounting in the year 2015. 2015 में major change किए गए. ये changes क्यों किए गए? इसका basis था System of National Accounts SNA 2008 given by the IMF International Monetary Fund. तो IMF की recommendation पर इंडिया ने 2015 के अंदर अपना national income accounting का जो method है वो revise किया. IMF जो है ऑर्गेनाइजेशन वो एक यूनाइटेड नेशंस की वन ऑफ द एजेंसी है. दैट्स वाई वी कैन ऑल्सो से द एस्टिमेट्स वर रिवाइज्ड ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन. नाउ लेट अस स्टडीज द फीचर्स ऑफ चेंजेस मेड. फर्स्ट थिंग वाज दैट द बेस ईयर वाज रिवाइज्ड फ्रॉम द ईयर 2004-05 टू द ईयर 2011-12. सेकेंड चेंज विच वॉज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वॉज दैट द इकोनॉमिक ग्रोथ is now to be officially shown and depicted in terms of GDP at constant market prices. Earlier, the economic growth was shown in terms of GDP at constant factor cost. That means GDP FC at constant prices. Therefore, the estimation, economic growth estimation changed from factor cost to market price. Now, GDP at constant market price is used. Earlier it was factor cost, now it is market price. हमने previous lectures में एक और बड़ा important concept study किया था कि जो economic growth है it is always expressed in terms of constant prices. इसके पीछे क्या reason है अगर आपको जानना है तो listen to my previous lectures. तो earlier also it was GDP FC at constant price and now also it is at constant price. तो यहाँ पर कोई change नहीं हुआ है, it is same. बट फैक्टर कॉस्ट से चेंज होकर यहाँ पर मार्केट प्राइस आ गया है. थर्ड इम्पॉर्टेंट पॉइंट इज दैट अंडर दिस न्यू मेथड द डेटा सोर्सेज नाउ हैव बीन वाइडन्ड. मोर डेटा सोर्सेज आर नाउ बीइंग यूज्ड टू एस्टिमेट नेशनल इनकम. नाउ डेटा पॉइंट्स फ्रॉम रेगुलेटर्स सच एज RBI, SEBI एटसेट्रा इज बीइंग यूज्ड. Data from the local bodies such as village panchayats and municipalities is also being accommodated or being taken now. जो municipalities हैं वो भी बहुत सारे different तरीके के काम करती हैं. वो property tax भी वसूलती हैं, वो roads की repair और maintenance भी करती हैं. So many economic activities are being done by the municipalities. Similarly, panchayat level पे बड़े स्तर के development programs such as MG Narega are being done जिससे कि development होती है. तो उसका data भी हम incorporate करते हैं. Now, electronic database of Ministry of Corporate Affairs is also being taken into account. इस electronic database को हम MCA 21 कहते हैं. जो भी registered companies हैं they have to provide certain kind of data to the Ministry of Corporate Affairs and which is captured by the MCA 21. लेकिन MCA 21 में हमें सिर्फ organized sector का data ही मिल पाता है. नए और ज़्यादा डेटा सोर्सेज होने के कारण अब जो नेशनल इनकम एस्टिमेट आता है उसकी ऑथेंटिसिटी पहले से ज़्यादा है. जब हम अनऑर्गेनाइज सेक्टर के डेटा की बात करते हैं तो देयर इज़ अ बिग चैलेंज. चैलेंज इज़ दैट जो ऑर्गेनाइज सेक्टर है उसका डेटा तो हमें रेगुलरली पीरियोडिकली अवेलेबल हो जाता है, लेकिन जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है उसका डेटा, इकोनॉमिक डेटा कैलकुलेट करने के लिए पीरियोडिक सर्वे किए जाते हैं. And these surveys are not done regularly. These surveys are done by NSSO at regular intervals, but not very frequently. Therefore, इस challenge को overcome करने के लिए एक बहुत बड़ी assumption की जाती है. That assumption is the fourth point, which is that the growth rate of unorganized sector is assumed to be equal to the growth rate of the organized sector. क्योंकि अनऑर्गेनाइज सेक्टर का डेटा हमें बहुत जल्दी नहीं मिल पाता, इसलिए वी हैव टू मेक सर्टेन अजम्पशन. एंड दिस इज द अजम्पशन दैट ग्रोथ रेट ऑफ अनऑर्गेनाइज सेक्टर इज इक्वल टू ग्रोथ रेट ऑफ ऑर्गेनाइज सेक्टर. पिछले कुछ ईयर्स में देखा गया है कि इंडिया का जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है उसकी ग्रोथ रेट इज लेस इन कंपेरिजन टू द ग्रोथ रेट ऑफ ऑर्गेनाइज सेक्टर. दिस इज बिकॉज ऑफ वेरियस रीजन सच एज एक्शंस taken in the form of demonetization, goods and service tax, which have impacted the cash economy and the small scale industries. तो इसके कारण
इंडिया की ये जो अजम्पशन हमने ली थी ग्रोथ रेट ऑफ अनऑर्गेनाइज सेक्टर इज इक्वल टू ग्रोथ रेट ऑफ ऑर्गेनाइज सेक्टर, ये कहीं ना कहीं मिसमैच आ गया है इन दोनों ग्रोथ रेट के बीच में। लेकिन क्योंकि हम नेशनल इनकम के एस्टिमेट के अंदर ये अजम्पशन लेके चलते हैं, इस कारण से एक क्रिटिसिजम्स हमारी जो 2015 में जो जीडीपी की कैलकुलेशन में जो चेंज हुआ था, उसका वन ऑफ द क्रिटिसिज्म ये भी है कि ये जो अजम्पशन ली गई है ग्रोथ रेट ऑफ ऑर्गेनाइज सेक्टर इज इक्वल टू ग्रोथ रेट ऑफ ऑर्गेनाइज सेक्टर, ये इंडिया के केस में पिछले कुछ ईयर्स के अंदर लागू नहीं होती, बिकॉज इंडियाज़ अनऑर्गेनाइज सेक्टर हैज़ लैग्ड बिहाइंड द ऑर्गेनाइज सेक्टर इन टर्म्स ऑफ ग्रोथ रेट। देयरफॉर वी कैन से दैट इंडिया का जो जीडीपी हम कैलकुलेशन, इकोनॉमिक ग्रोथ रेट की कैलकुलेशन जो हम देखते हैं कैलकुलेशन, दैट इज़ स्लाइटली ओवर एस्टिमेटेड। देयरफॉर इस अजम्पशन के कारण जो फोर्थ अजम्पशन है, जो फोर्थ पॉइंट है, इंडिया की जीडीपी इससे स्लाइटली ओवर एस्टिमेटेड है, स्लाइटली है, माइनर चेंजेस हैं, ज़्यादा कोई बड़े चेंजेस नहीं है इस अजम्पशन के कारण, बट यस थोड़ा सा तो ओवर एस्टिमेट है। बाय एंड लार्ज ये जो अजम्पशन है ये होल्ड करती है, बट पिछले कुछ सालों के अंदर इंडिया के अंदर थोड़ा सा इस अजम्पशन को लेकर एक कंट्रोवर्सी क्रिएट हो गई है, बट बाय एंड लार्ज ये देखा गया है कि ये अजम्पशन सही काम करती है, और इसके अलावा हमारे पास और कोई तरीका भी नहीं है अनऑर्गेनाइज सेक्टर की ग्रोथ रेट को कैप्चर करने के लिए। वी हैव टू अज्यूम दिस। फ्यूचर में इसका उल्टा भी हो सकता है, फ्यूचर में ऐसा भी देखने को मिल सकता है कि ऑर्गेनाइज सेक्टर जो है उसकी ग्रोथ रेट कम कम हो जाए और जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है उसकी ग्रोथ रेट ज़्यादा हो जाए, तो इस कारण से हमें जो हमारी जीडीपी है उसकी कैलकुलेशन के अंदर अंडर एस्टिमेशन देखने को भी मिल सकता है। देयरफॉर जब भी हम कोई अजम्पशन लेके चलेंगे तो इफ़ एंड बट तो हमेशा रहेगा ही, बट लॉजिकली दिस अजम्पशन इज इट होल्ड्स ट्रू। फिफ्थ चेंज इज़ दैट द सेक्टर वाइज ग्रोथ रेट इज़ टू बी एस्टिमेटेड ऑन द बेसिस ऑफ ग्रॉस वैल्यू एडेड एट बेसिक प्राइसेस। सेक्टर वाइज का मतलब है कि हाउ मच ग्रोथ रेट इज़ देयर इन द एग्रीकल्चर सेक्टर, हाउ मच ग्रोथ रेट इज़ देयर इन द इंडस्ट्री सेक्टर एट्सेट्रा। नाउ लेट अस स्टडी व्हाट इज़ जीवीए एट बेसिक प्राइसेस। जीवीए एट बेसिक प्राइसेस इज इक्वल टू जीवीए एट फैक्टर कॉस्ट प्लस प्रोडक्शन टैक्सेस माइनस प्रोडक्शन सब्सिडीज। देयर इज़ अनदर फॉर्मूला विच इज़ GDP एट मार्केट प्राइस इज इक्वल टू GVA एट बेसिक प्राइसेस प्लस प्रोडक्शन टैक्स माइनस प्रोडक्शन सब्सिडी। नाउ प्लीज सी दैट दिस इज प्रोडक्शन एंड दिस इज प्रोडक्ट। जो प्रोडक्ट टैक्स होता है वो गुड्स एंड सर्विसेज पे लगता है, विच इज़ एन इनडायरेक्ट टैक्स। प्रोडक्ट टैक्स इज एन इनडायरेक्ट टैक्स विच इज़ लेविड ऑन गुड्स एंड सर्विसेज। देयरफॉर प्रोडक्ट टैक्स माइनस प्रोडक्ट सब्सिडी हम ऑलरेडी पहले स्टडी कर चुके हैं, दिस इज़ नथिंग बट नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस NIT। ये जो प्रोडक्शन टैक्स है दिस इज़ नॉट इनडायरेक्ट टैक्स, दिस इज़ ए डायरेक्ट टैक्स। डायरेक्ट टैक्स इज लेविड ऑन इनकम वेल्थ एंड प्रोडक्शन। सो प्रोडक्शन टैक्स माइनस प्रोडक्शन सब्सिडी इज़ नथिंग बट NPT, नेट प्रोडक्शन टैक्सेस। सो वी हैव NIT विच इज़ नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस एंड वी हैव NPT नेट प्रोडक्शन टैक्सेस। तो हमारा जो फॉर्मूला निकल के आता है दैट इज़ GVA एट बेसिक प्राइसेस इज इक्वल टू GVA एट फैक्टर कॉस्ट प्लस नेट प्रोडक्शन टैक्स एंड GDP एट मार्केट प्राइस इज इक्वल टू GVA एट बेसिक प्राइसेस प्लस नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस। इफ़ आई कंबाइन फर्स्ट एंड सेकेंड, तो सेकेंड इक्वेशन से हमें मिलता है कि जो मार्केट प्राइस है दैट इज़ इक्वल टू बेसिक प्राइसेस प्लस NIT, एंड वी नो फ्रॉम फर्स्ट इक्वेशन दैट बेसिक प्राइसेस इज इक्वल टू FC प्लस NPT, देन वी कैन ऑल्सो राइट दैट MP इज इक्वल टू FC प्लस NPT प्लस NIT। 2015 से पहले क्या होता था, 2015 से पहले हम मार्केट प्राइस कैलकुलेट करने का जो फॉर्मूला होता था दैट वाज MP इज इक्वल टू FC प्लस NIT नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस। नाउ इट हैज़ बिकम MP इज इक्वल टू FC प्लस NPT प्लस NIT। तो यहाँ पर जो NPT है वो अब ऐड हो गया है। चलिए एक एग्जांपल लेते हैं।
to understand which one is correct. This A is correct or B is correct? Which one is more accurate? Suppose एक चार्टर्ड अकाउंटेड फर्म है एंड इट इज़ प्रोवाइडिंग सर्टेन कंसल्टेंसी सर्विसेज टू इट्स क्लाइंट्स. तो ये जो सर्विसेज है इस पे, क्योंकि इट्स अ टाइप ऑफ सर्विस, तो इस पे इनडायरेक्ट टैक्स लगेगा. सो देर विल बी इनडायरेक्ट टैक्स लाइक गुड्स एंड सर्विस टैक्स. सो NIT विल बी इम्पोज ऑन दिस. प्लस अगर इसके ऊपर, CA के ऊपर एक लमसम बेसिस पे एक और टैक्स चार्ज किया जाता है, विच इज़ अ डायरेक्ट टैक्स, विच इज़ द प्रोडक्शन टैक्स. लेट अस सी, नेट प्रोडक्शन टैक्स. तो क्या जब CA कोई सर्विसेज अपने क्लाइंट को प्रोवाइड करेगा, मान लीजिए वो क्लाइंट को कुछ सर्विस प्रोवाइड करता है जिसके लिए क्लाइंट CA को 100 रुपये देता है, तो क्या इस 100 रुपये के अंदर जो नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं एंड नेट प्रोडक्शन टैक्सेस हैं, क्या वो 100 रुपये को इसके अंदर एकोमोडेट करेगा या नहीं करेगा? CA अगर अपने क्लाइंट से 100 रुपये किसी सर्विसेज के चार्ज कर रहा है, तो ऑब्वियसली वो उसके अंदर जितने भी उसने CA ने टैक्स पे किया है, उस टैक्स अमाउंट को भी इनकॉर्पोरेट करेगा. दिस 100 रुपीज़ विल इंक्लूड द इनडायरेक्ट टैक्सेज एज वेल एज द डायरेक्ट टैक्स विच इज़ इन द फॉर्म ऑफ प्रोडक्शन टैक्स. देयरफॉर टैक्सेज ऑन प्रोडक्शन इन द फॉर्म ऑफ नेट प्रोडक्शन टैक्सेज NPT इज पास्ड ऑन टू द कंज्यूमर्स इन द फॉर्म ऑफ हायर प्राइसेस. जब भी कोई CA अपने क्लाइंट से पैसा लेगा, तो उसमें वो अपना सारा का सारा जितना भी खर्चा हुआ, जितना भी एक्सपेंडिचर हुआ है, उसको तो एटलीस्ट वसूलेगा ही, साथ साथ में अपना प्रॉफिट भी लेगा. तो एक्सपेंडिचर टैक्स भी तो एक तरह से उसने CA ने पे किया है, तो टैक्स भी वसूली करेगा. देयरफॉर मार्केट प्राइस जो होता है उसके अंदर फैक्टर कॉस्ट आता है, NPT आता है, प्लस NIT आता है. तीनों की तीनों जब चीज़ें ऐड हो जाती हैं, देन इट कम्स टू द मार्केट प्राइस. इस एग्जांपल के अंदर मान लीजिए 100 इज़ द मार्केट प्राइस, और फॉर एग्जांपल 100 के अंदर जो CA की जो फैक्टर कॉस्ट है वो मान लीजिए 80 रुपये थी, जो NPT था वो था मान लीजिए 5 रुपये, और जो NIT था वो लगभग था 15 रुपये. तो CA ने अपने क्लाइंट से 100 रुपीज़ चार्ज कर लिए. तो 2015 से पहले हम NPT को इग्नोर कर रहे थे, अब 2015 के बाद हम NPT को इनकॉर्पोरेट कर रहे हैं. तो इसको इनकॉर्पोरेट करने के बाद जो कैलकुलेशन है, जो एस्टिमेट है, वो अब थोड़ा बेटर हो गया है. द एस्टिमेट हैज़ बिकम बेटर. चलिए अब यहाँ पर लगे हाथ डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्सेस के बीच में डिफरेंसेस जो होते हैं, उसको भी स्टडी कर लेते हैं. डायरेक्ट टैक्सेस जो हैं वो कलेक्ट किए जाते हैं, लेविड किए जाते हैं ऑन द इनकम, वेल्थ एंड प्रोडक्शन ऑफ इंडिविजुअल्स एज वेल एज फर्म्स. जो इनकम पे टैक्स लगता है, डायरेक्ट टैक्स लगता है, दैट इज़ कलेक्टेड इन द फॉर्म ऑफ पर्सनल इनकम टैक्स फॉर इंडिविजुअल्स एंड इन द फॉर्म ऑफ कॉरपोरेट इनकम टैक्स CIT ऑन कॉरपोरेट्स. इसी तरह वेल्थ पे वेल्थ टैक्स लगता है, लेकिन जो कि अब अबॉलिश कर दिया गया है. नाउ वेल्थ टैक्स इज़ नो लॉन्गर लेविड बाय द गवर्नमेंट. जो प्रोडक्शन पे टैक्स लगता है, दैट इज़ इम्पोज इन द फॉर्म ऑफ प्रोफेशनल टैक्स. द सेकेंड टाइप ऑफ टैक्सेज आर इनडायरेक्ट टैक्सेज, और दीज आर ऑल्सो नोन एज प्रोडक्ट टैक्सेज और कमोडिटी टैक्सेज. दीज टैक्सेज आर इम्पोज ऑन गुड्स एंड सर्विसेज इन द स्टेजेस ऑफ प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन. गुड्स एंड सर्विस टैक्स के आने से पहले जो प्रोडक्शन होता था, प्रोडक्शन के ऊपर एक्साइज ड्यूटी पे करनी होती थी, एंड जब उस प्रोड्यूस होने के बाद जब उसका डिस्ट्रीब्यूशन होता था, जब सेल्स होती थी, तो उस पर सेल्स टैक्स इम्पोज किया जाता था. सिमिलरली GST के आने से पहले सर्विसेज पे सर्विस टैक्स एंड एंटरटेनमेंट टैक्स एट्सेट्रा कलेक्ट किए जाते थे. नाउ GST गुड्स एंड सर्विस टैक्स हैज सब्स्यूम्ड ऑल दीज टैक्सेस. अनदर इम्पोर्टेंट थिंग हेयर इज दैट द इनडायरेक्ट टैक्सेज आर बेस्ड ऑन द वैल्यू और क्वान्टिटी ऑफ प्रोडक्ट. फॉर एग्ज़ाम्पल अगर कोई आईफोन है, आईफोन की वैल्यू 1 लाख रुपये है, तो उस 1 लाख रुपये पे फॉर एग्ज़ाम्पल अगर गुड्स एंड सर्विस टैक्स जो है वो 15% का है, तो 1 लाख पे 15% GST लग जाएगा. दैट मीन्स 15,000 विल बी पेड एज GST.
सो इट इज़ लेवेड ऑन द वैल्यू। इसी तरह इनडायरेक्ट टैक्सेस जो हैं क्वांटिटी पे भी लगाए जा सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मस्टर्ड ऑयल है तो गवर्नमेंट कैन से कि जो 1 किलो मस्टर्ड ऑयल है उस जो क्वांटिटी 1 kg है तो उस पर 15 rupees पर kg टैक्स लगेगा। सो दिस इज़ द एग्जांपल ऑफ क्वांटिटी बेस्ड टैक्सेशन। सिमिलरली जो प्रोडक्ट सब्सिडीज होती हैं दीज आर गिवन ऑन द बेसिस ऑफ वैल्यू और क्वांटिटी ऑफ प्रोडक्ट। देयरफॉर प्रोडक्ट सब्सिडीज आर लिंक्ड टू द वैल्यू और क्वांटिटी। Its various examples are food subsidy, fertilizer subsidy. Now let us study what are the different conventions used in the calculation of national income. पहली कन्वेंशन ये है कि जब भी हम GDP टर्म यूज़ करते हैं और कुछ और इसके साथ कोई और टर्म अटैच नहीं है, सिर्फ GDP वर्ड का यूज़ किया गया है, देन दैट GDP इज़ एट द मार्केट प्राइस। इसी तरह जहाँ पर भी GVA वर्ड यूज़ किया होगा वी विल अज्यूम दैट GVA इज़ गिवन एट बेसिक प्राइसेस। और जब भी हम वैल्यू ऑफ GDP या फिर GVA की बात करेंगे तो हम करंट प्राइसेस अज्यूम करेंगे, और जब भी हम ग्रोथ रेट ऑफ GDP और GVA की बात करेंगे देन वी विल डू इट एट कॉन्स्टेंट प्राइसेस। और इसके पीछे का रीज़न हम प्रीवियस क्लासेस में बहुत डिटेल में स्टडी कर चुके हैं, तो अगर आपको कोई कन्फ्यूजन हो देन यू शुड रेफर द प्रीवियस लेक्चर्स। सो दिस वॉज ऑल अबाउट द नेशनल इनकम। I will see you in the next lecture. Thank you so much.